अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज एक और डिमार्केशन हो चुकी है पीपीएस की फैमिली के अंदर। एक अनदर न्यू एडिशन हुआ है जिसमें हम लोग आज 760 जी ब्लॉक को स्टार्ट करने जा रहे हैं। और ये साइट 5 मरले की है। हमारे कस्टमर अब्दुल्ला भाई हैं, उनका ये घर शुरू होने जा रहा है। आज डिमार्केशन का प्रोसेस कंप्लीट हुआ है और इंशाल्लाह ये हमारा ग्रे स्ट्रक्चर का भी कॉन्ट्रैक्ट है, फिनिशिंग की तरफ भी जाएगा। 2 से ढाई महीने में हम लोगों ने ये क्लोज़ करना है। और अगर आप भी अपनी कोई कंस्ट्रक्शन करवाना चाह रहे हैं तो पीपीएस आपको अपनी सर्विसेज ऑफर कर रहा है कंस्ट्रक्शन की। हमारी टीम से रब्ता कर सकते हैं आप।